सुबह का समय था। सूरज की सुनहरी किरणें हरे भरे जंगल पर फैल रही थी। जंगल के सभी जानवर आज बहुत खुश थे, क्योंकि नदी के उस पार बड़ा मेला लगने वाला था। हिरण परी खुशी से सबको बुला रही थी। शेर राजा सिंह अपनी शान के साथ चल रहा था। हाथी मोटू धीरे धीरे कदम बढ़ा रहा था। बंदर गोलू पेड़ों से कूदता हुआ आगे आगे जा रहा था। खरगोश टिंकू उछलता हुआ सबके साथ था। लोमड़ी चंचल सबको ध्यान से देख रही थी और भालू कालू सुस्त चाल में पीछे पीछे चल रहा था। जब सभी जानवर नदी के किनारे पहुंचे तो वहां का नजारा देखकर सब चौंक गए। लकड़ी का पुराना पुल टूट चुका था। बहता पानी तेज आवाज कर रहा था। खरगोश टिंकू डर गया और बोला कि अब वे मेला कैसे पहुंचेंगे। भालू कालू ने जम्हाई लेते हुए कहा कि मेला फिर कभी देख लेंगे, लेकिन शेर राजा सिंह ने गंभीर आवाज में कहा कि हार मानना सही नहीं है। सब जानवर नदी के किनारे बैठ गए और सोचने लगे। तभी लोमड़ी चंचल ने कहा कि अगर सब मिलकर अपनी अपनी ताकत और समझदारी का इस्तेमाल करें तो नया पुल बनाया जा सकता है। हाथी मोटू ने कहा कि वो भारी लकड़ियां उठा सकता है। बंदर गोलू बोला कि वो पेड़ों से रस्सियां बांधेगा। हिरण परी ने सबका हौसला बढ़ाया। खरगोश टिंकू छोटे पत्थर और लकड़ियां जोड़ने को तैयार हो गया। और भालू कालू ने भी पहली बार बिना आलस किए मदद करने का फैसला किया। सबने मिलकर काम शुरू कर दिया। हाथी मोटू नदी से बड़े बड़े लकड़ी के तने निकाल लाया। बंदर गोलू फुर्ती से पेड़ों पर चढ़कर मजबूत रस्सियां बांधने लगा। लोमड़ी चंचल सही जगह पर लकड़ियां रखने का तरीका बताती रही। खरगोश टिंकू छोटे हाथों से पत्थर और लकड़ियां जमाता रहा। भालू कालू भी पसीना बहाते हुए लकड़ियां खींचने लगा। थोड़ी ही देर में सबकी मेहनत रंग लाई और नदी पर एक नया मजबूत पुल बन गया। पुल तैयार होते ही सभी जानवर खुशी से झूम उठे। शेर राजा सिंह ने मुस्कुराते हुए कहा कि यही एकता की असली ताकत है। फिर सभी जानवर नए पुल को पार करके मेले में पहुंचे। वहां ढोल नगाड़ों की आवाज, रंग बिरंगे झूले और खुशियों की रौनक थी। बंदर गोलू नाचने लगा। खरगोश टिंकू दौड़ में जीत गया। भालू कालू मिठाइयां खाते हुए खुश हो गया। हाथी मोटू बच्चों को झूला घुमाने लगा और हिरण परी सबको देखकर मुस्कुराती रही। शाम होते होते सूरज ढलने लगा। जंगल फिर से शांत हो गया, लेकिन सबके दिलों में एक बात हमेशा के लिए बस गई कि जब हर कोई साथ देता है तो कोई भी मुश्किल बड़ी नहीं होती। यही जंगल की सबसे बड़ी सीख थी।